जनपद वासियों को, समस्त उत्तराखंड जनपद वासियों को विश्व पर्यावरण दिवस की बधाई। क्योंकि हमारा जनपद हिमालयी राज्य है, हमारा जो राज्य हिमालयी राज्य है, तो हमारा जनपद जो है मूलतः कृषि और वन भूमि का जनपद है। तो इसीलिए जो है वन है तो हम हैं, है ना, वन है तो हम हैं, पर्यावरण है तो हम हैं। तो इसलिए आप सभी को विशेष रूप से बधाइयाँ हैं। इसी के तहत जो है आज जो है हमारे एसपी क्राइम और एसपी ट्रैफिक और ट्रैफिक के टीम द्वारा एक अनोखी पहल आज हमने लिया था। तो विगत 15-20 दिन से हम एक लगातार अभियान चला रहे थे, शाम की चेकिंग और दिन की चेकिंग के दौरान प्रेशर हॉर्न और रेट्रो साइलेंसर का। तो ये देखिए पर्यावरण को डैमेज तो करते ही है और उसके अलावा नॉइस पोल्यूशन भी बहुत ज़्यादा करते हैं। तो इसीलिए जो है जो अभी तक जो सीज हुआ था रुद्रपुर में और आसपास की थानों में, उन सब का 250 से भी ऊपर जो ये जो है प्रेशर हॉर्न और क्या रेट्रो साइलेंसर्स है, इन सब का ध्वस्तीकरण की कार्रवाई हमने आज कर दिया है। ये मात्र सांकेतिक नहीं है, ये संदेश है। देखिए आरटीओ द्वारा जो रूल्स है उसके तहत कंपनी के द्वारा जो आती है बस उतना ही साइलेंसर्स रखना है। जो पटपटिया बोलते हैं वो पटाखे छोड़ने होते हैं, ये कतार भी बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इस बार तो केवल साइलेंसर छोड़ रहे हैं, अगली बार तो गाड़ियों की सीज करने की कार्रवाई की जाएगी और गाड़ियों को परमानेंटली ध्वस्तीकरण की कार्रवाई कभी अमल में लाई जाएगी। ठीक है ना। तो मेरा संदेश यही है कि ठीक है, हम आधुनिकता की ओर बढ़ रहे हैं, तो काफ़ी टेक्नोलॉजी का यूज़ करना पड़ता है, गाड़ियों को यूज़ करना पड़ता है, बट उस सबकी एक सीमा होती है। जो सरकार की और अथॉरिटीज़ का जो नियम है पोल्यूशन को लेकर, नॉइस पोल्यूशन को लेकर, एयर पोल्यूशन को लेकर, वो सब फॉलो करें हम लोग, ताकि हम लोग अपना अपना प्रयास करेंगे आगे जो है अगली पीढ़ी के लिए बहुत वो होगा। मैं आप सभी को पुनः एक बार पर्यावरण दिवस की बधाई देता हूँ और आपसे अपील करता हूँ कि एक एक पेड़ आप लोग लगाइए और उसकी आपके बच्चों की तरह परवरिश करिए, तो बाद में वो पर्यावरण के लिए बहुत अच्छा होगा।